हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप सब अच्छे ही होंगे। तो दोस्त, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल नेचर विद साइंस में। तो दोस्त, आज हम आपको एक बेहतरीन और ज़बरदस्त घरेलू उपाय बताऊंगा। आपको मैं उस दिन खांसी से खूब डिटेल्स दिया था, खांसी के बारे में समझाया था। उस वीडियो को मैं इसलिए आप बनाकर दिया था ताकि आपको समझ में आ जाए कि खांसी कैसे उत्पन्न होता है, खांसी कैसे होता है। तो दोस्त, आप सब प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल में बने रहिए और प्लीज़ दोस्त हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। और प्रेस करने के बाद अगर आप प्रेस जब करते हो तब आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होगा, और नोटिफिकेशन प्राप्त होगा तो आप मैं कोई भी वीडियो बनाऊंगा तो आपको सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो दोस्त, आज मैं आपको बताऊंगा हल्दी, जो कि एक बहुत प्रकृति का एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, उत्पाद है। तो दोस्त, हम हल्दी को सबसे पहले 2 चम्मच लेकर हल्दी, जो तावा होता है ना घर में, जो तावा जिस पर रोटी बनता है, उस तावे पर हम लोग हल्दी को लेकर खूब अच्छे से भून लेंगे, सेक लेंगे खूब अच्छे से। और आप जब तक उससे सेको जब तक कि हल्दी तुम्हारा भूरा ना हो जाए। और उसके बाद उसको भूरा होने के बाद उसको उतार लो। उतारने के बाद एक कटोरी में रख लो, और रखने के बाद आधा चम्मच से भी कम उसमें नमक मिला दो। और नमक मिलाने के बाद जब ठंड हो जाए तब आप हल्दी को फाँक लो। फाँकने के बाद ऊपर से गर्म पानी पी लो। गर्म पानी पीने के बाद दोस्त, फिर आपको क्या करना है, फिर ये प्रक्रिया 2 से 3 दिन आप करो। आपको काली खांसी या साधारण खांसी, कोई भी प्रॉब्लम होगा या जुकाम होगा या सर्दी या कुछ भी होगा तो वो तो बहुत ज़्यादा फायदा करेगा। तो आप देखिए भाई, आप जब फकोगे तो उसमें आपको कड़वा ज़रूर लगेगा, लेकिन दोस्त बहुत ज़्यादा उपयोगी, बहुत ज़बरदस्त इलाज है। तो आप इस पर घर पर ये सरल उपाय है, इसे आप कर सकते हो। और एक उपाय अपने पास और है, आप दूध आपके घर में अगर हो तो आप दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर और आप सुबह और शाम पी लो। 2 से 3 दिन आप इसका सेवन करो। हल्दी का ये जो मैं बताया हूँ, इस उपाय को 2 से 3 दिन अगर आप करते हो तो खांसी जुकाम और रोग जो है सब गायब हो जाएगा। और दोस्त, सबसे पहले देखिए, आपका हल्दी तुम्हारा कई चीज़ में बहुत उपयोगी साबित होता है। इसमें सबसे पहले क्या है दोस्त कि हल्दी में एक पदार्थ उपस्थित होता है जिसका नाम है लाइकोपॉलीसेकेराइड, जो हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत कर देता है दोस्त। और दोस्त, हल्दी में उड़नसील भी पाया जाता है जो 5.8% है। प्रोटीन पाया जाता है जो 6.3% है। और द्रव्य पाया जाता है जो 5.1% है। और खनिज द्रव्य पाया जाता है जो 3.5% है। कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है जो 68.4% है, अर्थात 68.4% है।